दोस्तों, क्या आप जानते हैं ये मशीन इंसानों से भी ज्यादा परफेक्ट काम करती है? इसे कहते हैं सीएनसी मशीन, कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल। इसमें हर कट, हर शेप कंप्यूटर के हिसाब से माइक्रोमीटर तक की सटीकता से किया जाता है। ये मशीन लोहे, स्टील, एल्यूमिनियम जैसी सख्त धातुओं को भी ऐसे काटती है जैसे बटर को चाकू से। आज कार, बाइक, हवाई जहाज और मोबाइल तक हर चीज के पार्ट्स इसी मशीन से बनाए जाते हैं। तो अगली बार जब कोई हाईटेक मशीन देखें तो याद रखिए, दुनिया की सबसे मजबूत चीजें इसी जादुई मशीन से निकलती हैं।